बचाना है, जीवन को सफल बनाना है। नमस्कार, दूरदर्शन के इस खास कार्यक्रम कैंपस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस कार्यक्रम के जरिए हम अलग अलग यूनिवर्सिटीज में जाकर वहाँ के फैकल्टीज और स्टूडेंट से अलग अलग टॉपिक्स पर डिस्कशन करते हैं। और आज हम मौजूद हैं जमशेदपुर के RVS कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में, जहाँ के फैकल्टीज और स्टूडेंट से हम बात करेंगे एक ऐसे विषय पर जो उपहार हमें प्रकृति ने दिया है और जो पृथ्वी को पोषित करता है। हम बात कर रहे हैं पर्यावरण की, और इसी को लेकर आज हम बात करेंगे यहाँ के फैकल्टीज और स्टूडेंट से पर्यावरण संरक्षण पर। तो चलिए चलते हैं और बात करते हैं इनसे और जानते हैं कि पर्यावरण संरक्षण से वो क्या समझते हैं और इसका हमारे जीवन में क्या महत्व है। एनवायरनमेंट यानी कि पर्यावरण और उसकी कंजर्वेशन से आप क्या समझती हैं? थैंक यू फॉर द क्वेश्चन मैम। First of all, I'm honored to be here. As we are gathered here, we are talking about the World Conservation Day. As we all know that 28 July is celebrated as the World Environment Day. And it's just not about preserving the beauty of our environment, but also conserving it. Deforestation, climatic change, and overexploitation of resources are all the disadvantages that are being in our today's world. So here's the question lies, what do we do? First, we have to join hands together, not for the views, not for the cameras, but we have to upskill ourselves, instill some values in us and do something for the nation. First of all, thanks to our Mother Earth that she has blessed us with this wonderful and beautiful environment. Environment consists of all the animals, water bodies, human beings, etc. But the sad part is that it is being harmed by our humanity. It is because there is no proper awareness about how to preserve our environment, how to use our natural resources properly. As we know that we celebrate on 5th June our World Environment Day, but for me, I think that not only one day, every day we should contribute and we should come forward to protect our environment, and we should contribute our own bit, because if we in this way, there will be some differences, and of course one day our environment will be pollution free and we can be in a good environment. And at the end, I request you all that spread my message to everyone, so that every citizen can be aware about this and they can contribute their own being to the environment and protect it. First of all, तो environment को हमें save करना चाहिए, and that इन्वायरमेंट अगर है तो हम हैं, अगर इन्वायरमेंट नहीं तो हम नहीं। इन्वायरमेंट को अगर सेव करें तो ही हम अपने आगे वाली पीढ़ी को बचा सकते हैं, जैसे हमारे एंसेस्टर्स ने हमें दिया विरासत में, और हम आने वाली पीढ़ी को भी यही देंगे, जिससे वो भी हेल्दी रहें। फर्स्ट ऑफ ऑल, इन्वायरमेंट से अगर रिलेट हम करें अपने कॉलेज कैंपस को, तो आप हमारे कॉलेज कैंपस को देख सकते हैं, बहुत सारे पेड़ पौधे लगे हुए हैं, थैंक्स टू आवर एंसेस्टर्स, जिनकी वजह से आज हम ये देख रहे हैं। अगर वो ऐसा नहीं करते तो आज हम शायद ये नहीं देख पाते, लेकिन हमें भी अपने फ्यूचर के लिए कुछ करना होगा। अगर हमें आज अपना बेहतर बनाना है, कल अपना बेहतर बनाना है, तो कल के लिए कुछ बेस्ट करना होगा। सो पेड़ पौधे लगाना ज़रूरी है, अगर पेड़ पौधे लगाएंगे तो ही हम फ्यूचर देख पाएंगे। एनवायरमेंट इज़ नॉट ओनली अ बेसिक थिंग्स फॉर वन एंड ओनली, आई थिंक एनवायरमेंट इज़ मस्ट नीडेड टू आवर flora, fauna, and each and every thing that we are living now, such as, like you can see, flora and fauna are the most reserved species of our India and country. Even in Jharkhand, there are many reserved forests. I think to 23,605 square kilometer areas are being reserved as a forest area, and 1,300 as a tiger's reservation area. As we know that currently for nature conservation, we have done G20s, like, and in India our theme was that to our earth, our life and ourselves. लोगों को पर्यावरण संरक्षण को लेकर जागरूक कैसे किया जा सकता है?
एज वेल इंजीनियर्स, तो हमारे कॉलेज में भी ऐसे बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं. तो हमारे कॉलेज में जिस तरह लिए जाते हैं, वैसे स्कूल्स में और अलग ब्रांचेस के लोगों को भी इन सब चीज़ों के लिए एजुकेट करना चाहिए. लाइक हम जब हमारे में एक ब्रांच होता है इंजीनियरिंग में, इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग, तो उस ब्रांच में हमें सिखाया जाता है कि इन्वायरमेंट को किस तरीके से हम प्रिजर्व करते हैं, किस तरीके से कंजर्व करते हैं, सस्टेनेबिलिटी सिखाया जाता है, रिसाइकलिंग बताया जाता है कि कोई वेस्ट प्रोडक्ट जो होते हैं उनको रिसाइकल करके किस तरीके से उनसे दोबारा यूज़ लिया जा सकता है. तो इस तरीके से एजुकेट किया जा सकता है सबको. और कंजर्वेशन ऑफ नेचर इस इन्वायरमेंट इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि हम जैसे इंजीनियर्स हैं तो हम लोग बहुत सारा जो इंस्पिरेशन होता है वो नेचर से ही लेते हैं. अगर नेचर एक्सटेंट हो जाएगा तो हम उससे इंस्पिरेशन कैसे लेंगे. तो अगर हम लोग एजुकेशन में ऐसी चीज़ें और बढ़ाएं तो ये नेचर को मतलब बचा सकते हैं. सबसे पहले तो हमें पेड़ लगाने से शुरुआत की जा सकती है. अगर आप अपने आंगन में या फिर अगर आप घर बनाते हो तो एक गार्डन के लिए जगह देना अनिवार्य होना चाहिए, क्योंकि प्लांट्स ही हमें एटमॉस्फेयर को क्लीन करने में हेल्प करते हैं. अगर आप मान लो प्लांट्स को कट करते हो तो उसके, अगर आप एक प्लांट्स को कट करते हो तो उसके बदले में आपको इनफैक्ट दो या फिर उससे ज़्यादा लगाते हो, तो आपके एनवायरनमेंट को वो नेक्स्ट जनरेशन के लिए भी हेल्पफुल रहेंगे. सो कोशिश यही रहना चाहिए आगे आने वाले जनरेशन को हम लोग प्लांट्स प्रोवाइड करें एंड रीन्यूएबल एनर्जी पर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकें. एनवायरनमेंट हमारे लिए बहुत ही अति आवश्यक है मैम. जिसके इस अर्थ में जो कुछ भी है इन्वायरमेंट है मैम, लिविंग थिंग्स, नॉन लिविंग थिंग्स, आपका पेड़ पौधे, पहाड़, नदियाँ, सब कुछ, अगर इन लोगों का इस्तेमाल सही से नहीं किया जाए मैम तो हमारे धरती का बैलेंस भी बिगड़ सकता है और हमारे लिए बहुत ही नुकसानदायक रहेगा मैम. तो फर्स्ट हम अगर जैसे कि एयर पोल्यूशन हो गया मैम, वाटर पोल्यूशन, फिर आपका साउंड पोल्यूशन, ये सब पोल्यूशन के कारण से हमारे हार्मफुल बॉडी पर हार्मफुल हो सकते हैं. फर्स्ट तो आपका एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए मैम पेड़ लगाना बहुत अति आवश्यक था, और सेकंड आपका नदियों का संरक्षण करना, फिर जो रिसोर्सेस है हमारे धरती पे जितने भी रिसोर्सेस हैं उनका सही उपयोग करना, और सेकंड क्या है मैम कि वाटर को आप संरक्षित कैसे कर सकते हैं मैम. वाटर को संरक्षित करने के लिए फर्स्ट तो हमारे नदी जो हैं, समुद्र हैं, जो कुछ भी जहाँ भी है, जितने वाटर रिसोर्सेज हैं, तो वहाँ पर पॉलीथिन्स का, केमिकल्स का यूज़ ना करें. हम लोग पर्यावरण जो संरक्षण के जो जागरूक करने के लिए अलग अलग स्टेप्स ले सकते हैं, जैसे कि पेड़ लगा सकते हैं, डिफोरेस्टेशन जो हो रहा है उसके लिए पेड़ लगा सकते हैं, सोइल इरोजन वगैरह, मतलब वेरियस अदर जो ये होता है एक्सीडेंट्स वगैरह, वो सबको के लिए अलग अलग स्टेप्स ले सकते हैं. जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री अभी हाल ही फिलहाल में 4 जून को एक योजना घोषित किए थे जो एक पेड़ माँ के नाम, जैसे कि हमारे जो इन्वायरमेंटल है इनको हम अपने माँ के जैसे कंसीडर करते हैं, तो इसी के तहत हम लोग एक पेड़ अपने आजू बाजू या गार्डन वगैरह कहीं भी लगा सकते हैं. इससे ये आपका फर्स्ट स्टेप होगा, उसके बाद आप अलग दूसरे को भी जागरूक कर सकते हैं, अपने अगल बगल घर परिवार सभी को बता सकते हैं कि पेड़ लगाए. प्रकृति और पर्यावरण का संतुलन बिगड़ने से लोगों को किन किन चुनौतियों का सामना करना पड़ता है? ओके, जैसा कि हम जानते हैं प्राकृतिक और संतुलन बिगड़ने से हमें बाढ़ और बहुत सारे आंधी तूफान तथा घर के प्रॉब्लम्स वगैरह काफ़ी चीज़ों का सामना करना पड़ सकता है. जैसे अगर हमारे यहाँ पे पेड़ ही ना रहेंगे तो ऑफकोर्स हमें सांस लेने में दिक्कत होगा, इसलिए हमें पेड़ लगाना चाहिए. ऑफकोर्स नहीं काटना चाहिए उन्हें, एंड दिक्कत काफ़ी चीज़ों में दिक्कत आ सकती है. जैसे बाढ़ आएगा तो पूरा हमारे एरिया पानी से भर के एवं सारे घर वर टूटने और गिरने का डर रहेगा. तो हमें जितना हो सके पेड़ लगाना चाहिए, और जब हम काम करते हैं तो हमें पानी का उपयोग कम से कम करना चाहिए, अर्थात जहाँ पानी का उपयोग जितना हो थोड़ा से थोड़ा करना चाहिए. और हम लोग संसाधनों का यूज़ करें पर एकदम अच्छे से करें, अर्थात ऐसा नहीं है कि वो चीज़ हम पूरा ही यूज़ करें थोड़ा करें, अर्थात अपने फ्यूचर जनरेशन के लिए वो बचा के रख सकते हैं. हम प्रकृति से इंडिविजुअली सभी लोग जुड़े हुए हैं. प्रकृति के अंदर डिफरेंट स्पीसीज आएगा,
डिफरेंट ह्यूमन, इनफैक्ट ह्यूमन बीइंग भी उसमें इंक्लूडेड है, जितना भी जीव जंतु वो भी इंक्लूडेड है. तो इनडायरेक्टली एंड डायरेक्टली जो भी प्रकृति में इम्पैक्ट होगा वो ह्यूमन बीइंग पे इम्पैक्ट होगा. तो हम इससे ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि अगर हम प्रकृति को हार्म करेंगे तो वो मानव संसाधन आदि पे भी इफेक्ट क्रिएट करेगा. तो बेसिकली हम लोग को प्रकृति को संरक्षित करने के लिए गवर्नमेंट भी बहुत सारे इनिशिएटिव ला रही है, जैसे नमो गंगे, जिससे हम गंगा को स्वच्छ रख सकते हैं, जो भी जल संसाधन है आदि को स्वच्छ रख सकते हैं. और जो जो वार्मिंग हो रहा है जिसकी वजह से जितना भी पहाड़ के बर्फ पिघल रहे हैं उससे बहुत सारे प्राकृतिक आपदाओं का सामना ह्यूमन बीइंग को करना पड़ रहा है, जिससे जैसे भूस्खलन आदि. और जैसे इस बार बैंगलोर एंड दिल्ली में जो वाटर क्राइसिस हुआ वो भी इसी की देन है. तो इसको रोकने के लिए हम लोग डिफरेंट इनिशिएटिव ला सकते हैं. एक ह्यूमन बीइंग है जो सोच सकता है और इन आइडियाज़ पे काम कर सकता है. तो हम इसके प्रति हमेशा जागरूक रहना पड़ेगा. और प्रकृति को हम कैसे संरक्षित करें हर कदम पे, इसके लिए हम लोग कुछ आइडिया ला सकते हैं, उसको इम्पैक्ट क्रिएट कर सकते हैं. प्रकृति और पर्यावरण का संतुलन बिगड़ना तो मनुष्य के लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है. यहाँ पर हमारे जितने भी ज़रूरत के सामान हैं सब प्रकृति से ही आते हैं, और अगर हम इन ज़रूरतों को अगर बनाए रखना चाहते हैं तो उनका संतुलन भी करना ज़रूरी है. जैसे कि अगर हमें खाने के लिए पौधे ना मिले तो हम भूखे मर सकते हैं. इसीलिए हम लोग को प्रकृति का संतुलन रखना चाहिए, उसे ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए, उतना ही यूज़ करना चाहिए जितना हमें ज़रूरत हो. जून 2024 यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक पेड़ माँ के नाम अभियान की शुरुआत की थी. इससे आप क्या समझते हैं और इसका झारखंड में आप किस तरह का असर देख रहे हैं? ये योजना जो लागू किए हैं उसमें ये बताना चाहते हैं वो कि हम लोग कितने सारे मतलब प्लांटेशन हम लोग कितने मतलब हर एक जगह पे, हर एक डिस्ट्रिक्ट पे, झारखंड में जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं सब जगह ये अवेलेबल करा रहे हैं कि हम लोग जितना से जितना पौधा का प्लांटेशन कर पाए. और उसमें ये गवर्नमेंट ये एक स्कीम भी निकाल दिए हैं कि हम लोग आप योजना पे फॉर्म है, फॉर्म फिलअप कीजिए, आपको 100 ट्रीज़, 500 ट्रीज़, आपको जितने आपके एरियाज हैं उस हिसाब से आप उसमें अप्लाई करके आपको इस योजना का लाभ मिल सकता है. इसमें ये समझना है कि हम अपने माँ के नाम पे एक पेड़ लगाएं या हमारा कोई ऐसे कोई स्पेशल ओकेशन है तो हम उस दिन अपना एक पेड़ लगाएं. और पेड़ लगाने का मतलब ये नहीं कि खाली पेड़ लगा करके छोड़ दी, हम उसका केयर भी करेंगे. अब जैसे आप बोले कि प्रधानमंत्री का ये योजना था तो उस योजना के तहत हम लोगों ने 6 अगस्त 2024 को हमारे कॉलेज RVSCET इंजीनियरिंग कॉलेज, हम लोगों ने सर एक गवर्नमेंट स्कूल सिमुलडांगा हाई स्कूल वहाँ जाकर के हमने 25 प्लांट डोनेट की प्लांट लगाया गया, प्लांट ड्राइव हुआ था. ये एक अवेयरनेस प्रोग्राम था प्रधानमंत्री के तहत ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं और हमारे देश हरा भरा हो. मैम, पर्यावरण हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो हमारे लिए बहुत मायने रखता है. तो इसीलिए गवर्नमेंट की तरफ से बहुत सारे इनिशिएटिव लिया जाता है, बहुत सारे योजना निकाला जाता है. इसमें से एक ये भी था एक पेड़ माँ के नाम पे, क्योंकि प्रकृति हमारी माँ है, हमें उसका प्रॉपर केयर करना चाहिए और हमें उसे क्लीन एंड क्लियर रखना चाहिए, जिससे हमें बहुत सारे हेल्प होता है. और इससे एक ये योजना का एक मतलब ये भी था कि हमें पेड़ लगाने चाहिए और पेड़ पौधे बस लगाना ही नहीं चाहिए, उनका प्रॉपर केयर करना चाहिए, उनको बड़ा भी बड़ा होने तक उनका देखभाल करना चाहिए. और इससे हमारे पर्यावरण में प्रदूषण कम होता है और बहुत अच्छी इन्वायरमेंट मिलती है. नेचर जो है जस्ट लाइक आवर मदर, सो हमें अपनी माँ के नाम पे एक पेड़ तो अपने लाइफ में लगाना ही चाहिए. और उन्होंने हमें एक पेड़ माँ के नाम पे लगाने के लिए एनकरेज किया है, सो सभी को लगाना चाहिए. इससे हमारा एयर पॉल्यूशन भी डिक्रीज होता है, हम लोग एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं और हमारा नेचर ऐसे पॉल्यूशन फ्री हो सकता है एक पेड़ लगाने से. सो आई विल रिकमेंड कि सभी को लगाना चाहिए एक पेड़ हमारी माँ मतलब मदर के नेम पे. झारखंड है जो हमारा प्रकृति के नाम से जाना जाता है, तो हमें इसे बनाए रखना चाहिए, हमें हमेशा मतलब पेड़ लगाते रहना चाहिए. Thank you.
एस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स ने कई मायनों में पर्यावरण संरक्षण को लेकर अपने अपने विचार रखे और उसे संरक्षित रखने के उपाय भी बताए। वहीं पर्यावरण संरक्षण को लेकर जागरूक करने पर भी प्रकाश डाला। अब हम बात करेंगे यहाँ के फैकल्टी से और जानेंगे कि उनके हिसाब से पर्यावरण संरक्षण में किस तरह का योगदान देना चाहिए। इन्वायरमेंट कंजर्वेशन आज का सबसे महत्वपूर्ण विषय है आजकल, और इसमें सबसे बड़ा जो मुख्य कारण है वो पॉपुलेशन है। जनसंख्या जो जिस रफ्तार से बढ़ रही है, और आज के समय में 8 अरब हमारी विश्व की जनसंख्या इससे भी ज़्यादा हो गई है, क्रॉस कर गया है, तो ये जनसंख्या जो है नेचुरल रिसोर्सेस का यूज जो है वो काफ़ी बढ़ गया है। नेचुरल कंजर्वेशन, नेचर का कंजर्वेशन तभी हो पाएगा जब हम इस सभी चीज़ों को बैलेंस रूप में आगे बढ़ाएं। तो नेचर कंजर्वेशन को अगर हम बढ़ावा देना चाहते हैं, हालांकि आजकल की जो सरकारें हैं, लगभग सारी सरकारें इस पे काम कर रही है, और राज्य स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर, और इवन कॉलेजेज स्कूल्स में भी नेचर कंजर्वेशन के ऊपर काफ़ी जोर दिया जा रहा है। जहाँ तक हमारे इस कॉलेज का सवाल है, तो हमारे सिलेबस में हम लोगों ने बच्चों के लिए अलग अलग सेमेस्टर्स में अलग अलग रूप में इसको नेचर्स को हम कैसे इसका बढ़ावा कैसे दें, इस पर हमने जोर दिया है। हमारे कॉलेज का जो भी कैंपस है वो चारों तरफ हरियाली से आच्छादित है, और साथ ही हम लोग के कॉलेज की खूबसूरती यह दलमा पहाड़ी एक तरफ से जो कि हरियाली है, और एक दूसरी तरफ हमारी एक खरकई नदी जिसका भी हम लोग टाइम टू टाइम उसका संरक्षण देखभाल करते हैं, और किसी तरह का वेस्ट मटेरियल उसमें हम लोग नहीं जाने देते हैं। तो इस तरह करके नेचर से हम लोग काफ़ी क्लोज हैं, और इस पहाड़ी का, नदी का और प्लांटेशन का यह सब हम लोग हमेशा देखभाल करते रहते हैं। हमारे यहाँ के स्टूडेंट्स, फैकल्टी, स्टाफ सभी का काफ़ी योगदान रहता है, जिसके कारण हमारा जो यह RVS कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी जमशेदपुर है, इसका कैंपस काफ़ी हरियाली से भरा पड़ा है, यहाँ का वातावरण काफ़ी अच्छा है, और हम लोगों ने टाइम टू टाइम जैसे अर्थ डे, वाटर डे, यह सब भी प्रोग्राम करते रहते हैं, और जिसका नतीजा है कि हम लोग 2023 में 7 इवेंट्स कराए थे। एज ए रिजल्ट वी हैव रिसीव्ड द सर्टिफिकेट फॉर NDLI, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया, एंड ऑल्सो वी हैव रिसीव्ड द DELNET certificate in last year. If you talk about the context with Jamshedpur, then we have lot of industries here in Jamshedpur catering to the industrial needs of Tata Steel and Tata Motors. But we must say that here the Tata Steel is taking too much care of the environment, and we are at this area, RVSCT Jamshedpur, situated in the mid of the greenery, Idalbeda Bhilai Pahadi, Jamshedpur. So here I would like to mention that for the environmental conservation, we follow 2 to 3 things. First of all, we in our campus, we generally don't have pakka lands here in the campus. Most of the lands are the soil made, so that the rainfall water must percolate inside the earth and must form the water table. Secondly, we have the curriculum based study here, and generally we teach the conservation of the environment to the students in their first and second semester, and sometimes later in the 7th semester also for the civil engineering department. Thirdly, we take our students for the social purposes nearby villages, where we teach the villages how to conserve the soil, how to conserve the water, and how to conserve the air. Nowadays, mankind are human-centric. They are thinking about their luxurious life and their own fast economic growth. So, the problem is there. With the help of Veda, we can learn that we have to utilize the resources
which are there in the nature only up to the extent we need. We do not exploit the nature. So Veda gives us this lesson to us. Now, in the modern technology, if we talk, it is the part of the education institution to give this lesson that what we contribute in the environmental conservation. आज के समय में जिस तरीके से बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बन रही हैं, सड़कें बन रही हैं, तो वहाँ पर हम ग्रीनरी को हटाते जा रहे हैं और डिपेंडेंट होते जा रहे हैं कुछ कन्वेंशनल जो मेथड्स हैं उनके ऊपर में. आज के टाइम पे मुझे लगता है कि अनकन्वेंशनल मेथड्स की तरफ जाने की आवश्यकता है और ERVS कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी जहाँ पर इस समय आप हैं, आपने ये देखा होगा कि इसमें लगभग 80% to 85% जो लैंड है वो हमने ग्रीन पैच पर छोड़ रखा है. इसके साथ ही साथ हम कोशिश करते हैं कि जो हम बच्चों को भी यहाँ पे शिक्षा दें वो नेचर की तरफ जुड़ने के लिए दें. हमारे बच्चे कैंपस में लगातार, मतलब लगभग हर वर्ष ट्री प्लांटेशन करते हैं, बल्कि कैंपस के अंदर नहीं, आसपास के गांवों में भी वो जा कर के ट्री प्लांटेशन और इस तरीके के अवेयरनेस प्रोग्राम वगैरह करते रहते हैं. तो मुझे लगता है कि यदि इंसान को आगे बढ़ना है, इस समाज को बढ़ना है, तो नेचर के साथ बढ़ना ही श्रेयस्कर होगा. इन इफ यू सी इन द झारखंड मैक्सिमम प्लेस इज कवर्ड बाई दी जंगल्स एंड देर आर वेरी मच पॉन्ड्स आर अवेलेबल, वाटर बॉडीज आर अवेलेबल. सो एज फार एज द नेचर इज बीइंग कंसर्न, इट इज वेल नोन एज फार द झारखंड पार्ट इज देयर. एंड इन RVSET, if you see, the whole campus is green, and time to time we already done some type of social work which is like plantation and educating the nearby people, students, school boys and girls about the water conservation, plantation of the tree. And this is more or less, you can say, one of the biggest thing. Hame इंडस्ट्री की ज़रूरत है, डेवलपमेंट की ज़रूरत है, लेकिन इसके साथ साथ एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट की आवश्यकता है हमें. तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट हमें नेचर को कंजर्व करने से ही आ सकता है. एंड आवर नेचुरल ब्यूटी फेसेस थ्रेट्स फ्रॉम डिफॉरेस्टेशन, पॉल्यूशन एंड क्लाइमेट चेंज. अ स्मॉल चेंज कैन मेक अ बिग डिफरेंस. वी मस्ट मेक आवर स्टूडेंट्स अवेयर of lessening the usage of plastic, saving of water, and plantation of more and more trees. We should also help the students as well as the society must also get involved in the local conservation projects in order to help them make the society aware of why this awareness is needed to protect our environment, why it is needed or important in today's time. I would say about it that environmental conservation plays a very vital role in our day-to-day life, and we should encourage our young ones because we have to save our earth, our planet, right? And as we know that the environment has preservations, and it has some various factors like to save energy and not to pollute our surroundings and to save our endangered species. So we should talk about such things so that our generation, our new bloods, and they will get to know about our surrounding and how to save our climate. And as we know that the global warming is in peak, and we should talk about it, and we should know that how to save it, how to preserve it, right? And it refers a very major role in our life. So I would suggest that we should encourage our students, as we as an RVSET faculty members, we take initiative to our students to give them the hands-on practice like the workshops, and we give them the such kind of practical experience to take them to the wildlife and to let them explore
let them know about how they can preserve our surroundings and how they can do the better for our climate. तो आज हमने RVS कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के फैकल्टीज और स्टूडेंट से बात की, जिन्होंने पर्यावरण संरक्षण पर काफ़ी बेहतर तरीके से बताया और इसके अलावा कई अन्य बिंदुओं पर भी प्रकाश डाला। अब प्रकृति और पर्यावरण की बात हो रही है तो ऐसे में हमारा झारखंड राज्य पीछे क्यों रहे, जो जल, जंगल और ज़मीन के लिए जाना जाता है। मगर जैसे जैसे राज्य का विकास हो रहा है, वैसे वैसे जंगलों में खतरा मंडरा रहा है, जैसे कि उद्योग और धंधे का विस्तार, पुलों और सड़कों का निर्माण और अन्य कारणों से पेड़ों की कटाई प्राकृतिक व्यवस्था में हस्तक्षेप करती है, जिसका सीधा असर पर्यावरण पे पड़ता है। तो चलिए ऐसे में क्यों ना आज देश के विकास के साथ आगे बढ़ते हुए एक संकल्प लें कि अपने आसपास के वातावरण को सुरक्षित रखेंगे, स्वच्छ रखेंगे, एक पेड़ जरूर लगाएंगे और प्रकृति के प्रति अपने कर्तव्यों को पूरा करेंगे। इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत, कैंपस के अगले अंक में फिर मिलेंगे आपसे अगले यूनिवर्सिटी में किसी अगले विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।